National Urdu University, Hyderabad. Now, with due respect, I would like to call Dr. Muhammad Aslam Parvez, Honorable Vice Chancellor of Maulana Azad National Urdu University, to kindly deliver his speech. Mohtaram Shahid Mehdi Sahab, Qabri Sahab Ehtaram, my senior Murabbi, Professor Akhtar Ulwasi Sahab, Professor Ishaq Sahab, Saeed Sahab, اور وہ تمام معززین جن کا میں نام لوں تو ایک فہرست ہے جو مجھے نظر آتے ہیں، اساتذہ کرام، عزیز طالبات و طلبا، السلام علیکم، اے ویری گڈ مارننگ ٹو آل آف یو. میں شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ کا کہ مجھے یہ موقع ملا کہ میں ایک دفعہ پھر آپ لوگوں کے درمیان آ سکوں، اور اس کے لیے میں خصوصی طور سے اسحاق صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس اعزاز کے قابل سمجھا اور مجھے یہ موقع دیا کہ میں یہاں آج حاضر ہو سکوں. میں سائنس کا طالب علم ہوں اور اسی راستے سے میں قرآن کریم کا طالب علم ہوا. اپنی بات میں وہیں سے شروع کروں گا کہ ایک بایولوجی کا اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے جو بنیادی چیز جو ہم نے زندگی کے بارے میں، زندگی کی اکائی کے بارے میں سمجھی، وہ ایک سیل جو ہم سب کا اجسام کا حصہ ہے، وہ کوئی بھی جاندار ہو، کسی بھی سائز کا ہو، پودا ہو، جانور ہو، اس کی اکائی سیل. تو اگر ہم زندگی کے ارتقاء کے بارے میں دیکھیں تو پہلے ہی وجود سیل کا ہی ہوا تھا. اس کے بعد جب ایک سیل پہ سارے کام آئے تو وہ سیل کچھ اکٹھے ہو کے اس انداز سے بنے یا گروپ بنایا کہ انہوں نے آپس میں اپنے کام بانٹے، اور اس سے جو چیز وجود میں آئی اس کو ہم ٹشو یا اردو میں بافت کہتے ہیں. ہم مثال کے طور پہ ہمارا جسم میں جو خون ہے یہ ٹشو ہے، اس میں الگ الگ طرح کے سیل ہیں لیکن ان کا مقصد ایک ہے، کام کی نوعیت ایک ہے، منزل ایک ہے، جہد ایک ہے، تسبیح ایک ہے، لہذا ان کو ہم نے ایک یونٹ یعنی ایک ٹشو کہا. اس کے بعد ٹشو نے آرگنس بنائی، جیسے خون کی بات کری تو سرکولیٹری سسٹم جس میں پھیپھڑے بھی آ گئے، دل بھی آ گیا جو خون کو پمپ کر رہا ہے، پھیپھڑے جس میں صفائی ہو رہی ہے، کڈنیز جس میں صفائی ہو رہی ہے، اور وہ نسیں دو قسم کی جو ٹو وے ٹریفک چلاتی ہیں کہ جسم کے ہر حصے تک خون کو لے کے جاتی ہیں اور اکٹھا کر کے واپس لے کے آتی ہیں انہیں دل، پھیپھڑے اور کڈنیز کے پاس پھر سے صفائی کے لیے. تو یہ پورا نظام بنا جس کو ہمیں سرکولیٹری سسٹم. اسی انداز سے جب انسان دنیا میں آیا تو جو سماج کی تشکیل ہوئی فرد سے گروپ کی طرف، تو وہاں مقصد یہ تھا کہ کس طرح ہم اپنے کاموں پر ذمہ داریوں کو بانٹیں اور کس طرح باہمی تعاون سے چلیں. اب ایک انسانی سماج اور سرکولیٹری سسٹم میں بڑا فرق جو ہے وہ نفس اور خواہشات ہے، کیونکہ یہ جو چوائس ہے یا جو خواہشیں ہیں یہ اس کائنات میں صرف انسان کو دی گئی ہے کہ آپ فیصلہ کریں کہ آپ کو کیا کرنا ہے. باقی ہر چیز کو اللہ کا احکام آیا ہوا ہے جس کو آپ فزیکل یا نیچرل لاس کہہ لیجیے، جن کے تحت ہر چیز کام ہے. سرکولیٹری سسٹم میں خون جو ہے وہ دوڑے گا، ساکت نہیں ہوگا، ساکت ہوگا تو میں ساکت ہوں گا، اگلے دن چھٹی ہوگی میرے دائرے میں. ہر چیز حرکت میں ہے، کام اپنا کر رہی ہے اور ایک قانون ہے جس کے تحت کام. تو اب سوال یہ ہے کہ جب چوائس دی گئی تو بنیادی چیز جو سماج کا، جیسے میں نے مثال دی خون کی، خون میں جو ریڈ بلڈ سیلس ہیں وہ جو کام کرتے ہیں، اگر وہ اس کام کو روک کے کوشش کریں گے ڈبلیو بی سی کے کام کو کرنے لگے، یا ڈبلیو بی سی انہیں لگے کہ بھائی یہ ڈبلیو بی سی تو بڑی اہم چیز ہے کیونکہ جتنا حملہ جسم کے اوپر ہوتا ہے یہ جا کے لڑتے ہیں، یہ تو جاباز قسم کے لوگ ہیں، یہ مجاہد بھی ہوتے ہیں، غازی بھی ہوتے ہیں، شہید بھی ہوتے ہیں، دفن بھی ہوتے ہیں،
तो क्यों ना हम भी ये काम करें, हम तो खाम खा में दौड़ते रहते हैं, ऑक्सीजन बांटते रहते हैं, पोस्टमैन का काम कर रहे हैं, हम व्हाइट ब्लड सेल बनेंगे। अच्छा नहीं बन सकते तो इनकी कारकर्दगी रोको, ये हमसे आगे कैसे बढ़े, ये चीजें वहां नहीं है, ये हमारे समाज में है। यानी इंसान जो है वो समाज में रहते हुए भी अपनी जात पे इतना मरकूज होता है कि हर चीज अपने लिए चाहता है, कोई उससे ज्यादा लेने लगे तो वो उससे आके अपने इस्तेदार बढ़ाने के बजाय कोशिश ये करता है कि इसको खींचो, इसको नीचे लाओ, ये मुझसे आगे कैसे जाए। ये जो कुव्वत और ख्वाहिशात हैं इनको कंट्रोल करने के लिए एक नज़म की ज़रूरत थी, एक निज़ाम की ज़रूरत थी। और जब इंसान को अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा तो वो इंतज़ाम किया कि जब भी ये अपने ज़्यादा गुलाम होने लगेंगे अपने ख्वाहिशात के, तो कोई ना कोई पैगंबर आएगा जो इनको हिदायत देगा और एक किताब आएगी जो इनको हिदायत दिया करेगी ताकि उस हिदायत पर। और ये कंसर्न कि ये किस निज़ाम पे चलते हैं, किस किताब हिदायत पे चलते हैं, यानी किस अंदाज की समाजी जिंदगी गुजारते हैं, फर्द की सतह से बुलंद होके समाज की दीगर इंसानों की सोच रखते हैं, फिक्र रखते हैं, इसी प्रोसेस को दुरुस्त करने के लिए मैं फिर इस चीज़ को अर्ज करूँ कि किस तरह से अफराद दूसरों की फिक्र करते हैं, दूसरों की खिदमत के लिए तैयार होते हैं, दूसरों के लिए कुर्बानियाँ देते हैं, उनके लिए फैसिलिटेटर बनते हैं, उनके लिए ज़िंदगी आसान करते हैं, उनको अचीवर्स बनाते हैं, उनको एम्पावर करते हैं, इसके लिए अल्लाह की हिदायत। और उसमें मैं पहली जो स्लाइड आपके सामने पेश कर रहा हूँ वो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की आखिरी बस से मुताबिक है, जिसमें ये कहा गया है कि फिर क्या तुम उसमें मौजूद थे जब याकूब इस दुनिया से रुखसत हो रहा था, उसने मरते वक्त अपने बेटों से पूछा, बच्चों मेरे पास तुम किसकी बंदगी करोगे? उन सब ने जवाब दिया, हम उसी खुदा की बंदगी करेंगे जिसे आपने और आपके बुजुर्गों इब्राहिम इस्माइल और इसहाक ने खुदा माना है, और हम उसी के मुस्लिम हैं, व नहनु लहू मुस्लिमीन। यहाँ एक पहली बात को नोट करने की यह है कि आखिर वक्त में एक बाप को, एक कंसर्न बाप को जो अपनी जिम्मेदारी समझता था अपनी औलाद के लिए, ये फिक्र नहीं थी कि ये कहाँ खेती करेंगे, कहाँ हुकूमत करेंगे, कहाँ सर्वाइव करेंगे, ये थी तुम किसकी बंदगी में रहोगे, किस सिस्टम को फॉलो करोगे, तुम किस निज़ाम के तहत अच्छे इंसान बनने की कोशिश, ये हम सबके लिए सब, वो भी जो साहिब औलाद हैं और वो जो मुंतजर है साहिब औलाद, सभी के लिए ये चीज़ हिदायत कि दूसरी बात ये कि नामुन लफ्स हम उसके मुस्लिम। अब मुस्लिम लफ्ज़ तो कुछ सुना सुना सा लगता है क्योंकि हम अपने आप को मुस्लिम कहते हैं, इस्लाम का पैरोकार कहते हैं। ये मुस्लिम जो है या इस्लाम, आप गौर फरमाएं कि मजहब अरबी का लफ्ज़ है, लेकिन इस्लाम के लिए कुरान मजहब का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता बल्कि दीन का लफ्ज़ इस्तेमाल करता है। और दीन के ताल्लुक से एक आयत मैंने चुनी है कि ये किताब हमने तुम्हारी तरफ बरहक नाजिल की है, लिहाजा तुम अल्लाह ही की बंदगी करो, दीन को उसी के लिए खालिस करते हुए याद रखो दीन खालिस अल्लाह का हक। इस्लाम को दीन कहा गया, मजहब नहीं कहा गया, क्योंकि मजहब के महदूद मानी, यानी मैं ये कहूं कि मजहब के कटोरे में दीन का समंदर समा नहीं सकता। दीन और उस दीन के लिए ये हुक्म है कि उसको अल्लाह के लिए खालिस कर दो। और दीन के मफहूम में मैंने यहां ब्रैकेट में तो दिया है लेकिन आगे थोड़ी सी वजाहत की है कि तीन मफाहीम हैं, इताअत, कानून और यौमुद्दीन, जो सूरह फातिहा में जिक्र होता है मालिक यौमुद्दीन। क्योंकि आप कानून को समझेंगे, उसकी इताअत करेंगे, तो फिर यौमुद्दीन में एक मामला होगा जो इंसाफ करेंगे। तो दीन कानून का नाम है और इत्तेबा का नाम, यानी समथिंग विच इज टू बी फॉलोड। इस दीन की वजाहत एक अगली आयत में कायनात के ताल्लुक से अल्लाह ताला ने इस तरह की है कि उसी का है वो सब कुछ जो आसमानों में है और जो कुछ जमीन में, और उसी का दीन यानी कानून चल रहा है, फिर क्या अल्लाह को छोड़ के तुम किसी और कानून पे चलोगे, किसी और का तक्वा इख्तियार करोगे? पूरी कायनात में अल्लाह का कानून है, वो
लॉस देख लीजिए या बायोलॉजी का लॉस देख लीजिए। मैं अक्सर इस बात की मिसाल इस तरह देता हूँ कि एक छोटा सा एटम जिसको हम देख भी नहीं सकते, उसके इलेक्ट्रॉन जहाँ गर्दिश कर रहे हैं वो अपने शेल को चेंज नहीं कर सकते। अगर एक ऑर्बिट में दो शेल दो इलेक्ट्रॉन्स हैं तो हमेशा उनकी स्पिन अपोजिट होगी, वो चाहेंगे तो एक एक से नहीं कर सकते, कभी हो भी जाती है जिसको हम ट्रैप्ड स्टेट कहते हैं, तो वो फौरन उससे बाहर आते हैं पहले फिर से। यानी जो उनका नज्म है उसी नज्म से अपना काम करके चलते हैं, यानी जो कवानीन। तो अल्लाह ताला मिसाल दे रहा है कि इस पूरी कायनात में जो उसकी है उसने अगर कवानीन बनाए हैं तो तुम क्या अपने लिए, यानी यह इंसान क्या तुम अपने लिए कुछ अलग कवानीन बनाओ और उन कवानीन के तहत चलते हुए तकवा करोगे? कोई तकवा जो है उसको आसान करिए लफ्ज में इस तरह हम समझ सकते हैं कि अल्लाह ने जो कहा है वो करना और जिस चीज़ से मना किया वो न करना, यानी 100% सबमिशन, टोटल सबमिशन टू डिवाइन ऑर्डर, जो अल्लाह के अहकाम आते हैं उनमें मुकम्मल अमल, और जितना जो अमल करता है उतना ही वो तकवे के करीब है, उतना ही उसको मुत्तकी कह सकते। दूसरा एक पॉइंट जो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा कि इसी अंदाज से एक और बात कही गई है कि इनसे कहो मुझे हुक्म दिया गया है कि दीन या इताअत कानून को अल्लाह के लिए खालिश करके उसकी बंदगी करो, और अगली चीज जो मैंने सूरह में लिखी है और मुझे हुक्म दिया गया है कि सबसे पहले मैं खुद मुस्लिम, यानी पहले मुझे इत्तेबा अपनी जात के लिए करनी है, इम्प्लीमेंटेशन अपने ऊपर करना है। उसकी एक बड़ी वजह ये है कि कुरान में बहुत अहम बात एक जगह ये कही है कि तुम वो क्यों कहते हो जो तुम नहीं करते, तो वो क्यों कहते हो जो तुम नहीं करते, अल्लाह के नज़दीक ये नहायत नापसंदीदा बात है कि तुम वो कहो जो तुम नहीं। तो अगर मैं खुद मुस्लिम नहीं बना तो मैं दूसरों को इस्लाम की दावत नहीं ले जा सकता, से पहले मुझे खुद मुस्लिम बनना है, मेरे लिए वो लाजमी है, क्योंकि वैसे भी जो मैं प्रैक्टिस नहीं करता, मिसाल के तौर पे अगर मैं मसलहतों के नाम पे स्ट्रेटजी के नाम पे झूठ बोलता हूँ मतलब फ्रेप करता हूँ तो मैं अपने बच्चों को क्लास में या अपने बच्चों को अपने घर में ये तरबियत नहीं दे सकता कि मकरो फरेब और झूठ और दगाबाजी से आप चीज़ों की स्ट्रेटजी लायक अमल नहीं बना सकते, प्लानिंग नहीं कर सकते बिना इसके बिना, क्योंकि फिर मैं वो बात कह रहा हूँ जिसको मैं खुद अपने अमल में नहीं लाता। ये एक अहम नुकता है जिसको हमें ख्याल रखना चाहिए। अब देखिए अगर हम अल्लाह के मानने वाले हैं तो उससे जो रिश्ता बुनियादी है उसको इस आयत में उजागर किया गया है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के सिवा दूसरों को उसका हमसा और मद्दे मुकाबले बनाते हैं और उनके ऐसे गिरविदा हैं जैसे गिरविदगी अल्लाह के साथ होनी चाहिए, हालांकि ईमान रखने वाले सबसे बढ़कर अल्लाह को महबूब रखते हैं। वल्लज़ीन आमनू अशद्दु हुब्बन, अशद अल्लाह से मोहब्बत सबसे शदीद तरीन है। अगर हम उसके बंदे हैं मुस्लिम हैं तो हमारी सबसे शदीद मोहब्बत अल्लाह से, और अगर अल्लाह से मोहब्बत है तो उसके अहकाम से मोहब्बत होगी, उसके कानून से मोहब्बत होगी, उसकी इस किताब से मोहब्बत होगी जिसमें वो कवानीन दर्ज है, और उस रसूल करीम से मोहब्बत होगी जो उन कवानीन को लेके आया इस दुनिया में पूरी इंसानियत को से उतार रखा है। रुख जो हमें दिया गया है वो ये है कि यकसू होकर अपने आप को यानी अपना रुख दीन हनीफ पर कायम करो और हरगिज मुशरिकों में से मत हो। दीन हनीफ फोकस होना सिर्फ दीन के ऊपर, जब हम दीन पे फोकस नहीं है और इससे हट के अपने नफ्स या किसी और चीज़ की इत्तेबा में जाते हैं तो वही शिर्क होता है। इसलिए यहाँ इस बात की ताकीद गई है कि मुशरिकों में मत, यानी अगर हम दीन हनीफ पे हैं तो मुशरिक नहीं हो सकते और अगर हम मुशरिक होते हैं तो हम दीन हनीफ पे नहीं। या मैं हनीफ की थोड़ी सी वजाहत करके फिर इस मौजू पर थोड़ी सी मजीद गुफ्तगू करूँगा कि इसका मादा खे नून फे हनीफ का। हनफ उन गुमराही से हटकर सीधी राह यानी सिरात मुस्तकीम की तरफ मायल होने को कहते हैं, ये ताज मुहीद और रागिब से इक्तिबास है। इसमें यकसू होने का मफहूम गालिब है। तफसीर अल मनार में है कि हनीफ उन लुगत में मायल को कहते हैं। हज़रत इब्राहिम को हनीफ इसलिए कहा गया क्योंकि उनके ज़माने में लोग तरीक़े कुफ्र की पैरवी करते थे, उन्होंने इन सबसे अलग हटकर इनकी मुखालफत करके उनके तरीक़े से हटकर दीन मुस्तकीम से। इससे हनीफ़ का सही मफहूम सामने आता है, यानी हर गैर इलाही कानून और रवेश ज़िंदगी से मुंह मोड़कर अल्लाह के कवानीन की तरफ आने।
غیر مشرکین بھی یعنی ان قوانین کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے، محض اللہ کے قوانین کی اتباع کرنے والا، کسی اور کی اطاعت کو شامل نہ کرنے والا، اسی کا نام اسلام ہے، یعنی ہر غیر الہی طاقت سے منہ موڑا جائے، یعنی یکفر بالطاغوت، اور اس کے بعد اللہ کے قانون یعنی دین پر ایمان لایا جائے، یعنی یومن باللہ، یکفر بالطاغوت یومن باللہ، طاغوت سے انکار ہے، ہر غیر الہی قانون سے انکار ہے، یہی مطلب لا الہ الا اللہ، یعنی کوئی صاحب اقتدار ہستی نہیں بجز اللہ کے، لہذا ہر مومن حنیف ہوتا ہے، یعنی ہر اطاعت سے منہ موڑ کر صرف قوانین الہی کی اطاعت کرنے والا وہ مومن ہوتا ہے۔ یہ حضرت ابراہیم کی روش تھی جنہیں قرآن کریم نے حنیف کہہ کر رکھا ہے۔ اب اس تمام چیزوں کی جو سلائڈ میں تھوڑی سی تیز اس وجہ سے چلائی کے وقت کا بھی مجھے احساس ہے، جس یہ نکل کے آتا ہے کہ ہر حال میں اللہ کے دیے ہوئے قوانین کے تحت زندگی گزارنی ہے، دین حنیف وہی ہے، اسی ابراہیم کا جس کا ذکر قرآن کریم میں اس محبت سے ہوا ہے کہ دل اشد کر جاتا ہے، کہ کیا انداز ہے جس انداز سے حضرت ابراہیم کا خلیل اللہ کر رہا۔ اب جس کتاب میں یہ قوانین موجود ہیں اس کے ساتھ ہمارا رویہ کیا ہے، میں بہت معذرت کے ساتھ ذمہ داران سے یہ عرض کروں گا کہ میں نہ بھی پوچھوں تو میں جانتا ہوں کہ یہاں جتنے اصحاب موجود ہیں، شرکا موجود ہیں، وہ سب عربی نہیں جانتے، لیکن اس قرآن کی شروعات قرآن کی قرض سے ہوئی، عقیدت سے سنا گیا، عقیدت سے پڑھا گیا، کیا کہا گا پتہ نہیں، کیا سنا پتہ نہیں، دیٹس اٹ۔ ہماری صدیوں کی ٹریجڈی یہی ہے کہ جو چیز عمل کرنے کے لیے تھی ہم صرف اس کی عقیدت مندیوں میں رہ گئے۔ عمل کے نام پہ کیا ہے اس کا ذکر آگے ملو، جبکہ صورتحال کیا ہے کہ یہی قرآن جس کو ہم بہت احترام کرتے ہیں، جس کو کوئی پھٹاوا دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں قرآن کی توہین ہو گئی، شہید کر دیا گیا، بلبے فساد ہو جائے، کہیں جلاوا دکھ جائے تو ہم کہتے ہیں قرآن شہید کر دیا گیا، بڑی عجیب عقیدت ہے۔ اس قرآن کی بے حرمتی پہ مرنے کے لیے تیار ہے لیکن اس کے احکامات کے تحت جینے کے لیے تیار ہے، اور ہم کم از کم یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں صاحب فہم و فراست ہیں، عقل مند ہیں، تعلیم یافتہ ہیں، قرآن کے لیے جینے کے لیے تیار نہیں ہیں، قرآن پہ جان دے دیں گے، رسول پہ جان دے دیں گے، اسلام کی ناموس پہ جان دے دیں گے، اور پتہ نہیں کیا کیا ہے، نئے نئے عنوانات ہیں جس کے پوسٹرس میں چونکہ پرانی دہلی کا رہنے والا ہوں گلی کے باہر ہمیشہ صبح اٹھ کے پہلے نیا پوسٹر دیکھتا، کہیں نبوت کے تحفظ کی بات ہوتی تھی، کہیں ناموس کی اسلام کی بات ہوتی تھی، پتہ نہیں کیا کیا باتیں ہوتی تھی، کہیں جلسے دستار بندی ہوا کرتی تھی، لیکن قرآن محجور تھا، محجور، جس دان میں بند تھا بند ہے، بہت اوپر رکھا تھا، بیونڈ دی ریچ آج بھی ہے، اور اس جزدان کو اگر آپ آج جا کے گھر میں اوپن چیلنج سرف ایکسل کی طرف سے جا کے سرف ایکسل میں ڈالیے اور دیکھیے کتنا میل نکلتا ہے اس جزدان سے، غالباً رمضان کے رمضان یا شعبان میں دھلتا ہو، سلمہ ستارے سے پہلے کڑھائی بھی میں نے گھر میں بچی ہوئی دیکھا ایک زمانے میں، خاص طور سے شادی سے پہلے جو انہیں اچھے کام سکھائے جاتے تھے اس میں جزدان کی تیاری بھی ہوتی تھی کہ وہ سلمہ ستارے ٹاک کے، یعنی جو چیز آپ کے کردار کو سنوارنے کے لیے بنی تھی اس کو لپیٹنے کے لیے جو آپ لفافہ بنا رہے ہیں اس کو سجا، کیا یہ عقل کی بات تھی، لیکن دین کے معاملوں میں عقل کا استعمال ہمارے یہاں بائی اینڈ لارج بین ہے، استعمال اس کا منع ہے۔ اسی قرآن کے سلسلے میں اسی قرآن نے کیا کہا ہے، ذرا اس کو دیکھیے، سورہ قصص کی آیت ان اللہ فرض علیک القرآن لا تقربہ لا تقربہ، بے شک وہ ہستی جس نے تجھ پہ قرآن فرض کیا ہے تجھے کنجان کو لے جانا، فرض علیک القرآن، ہمارے فرائض میں، میں نے بچپن سے جو فرائض سنے، توحید، نماز، روزہ، زکات، حج، پانچ ارکان، قرآن شامل نہیں تھا، اگر میں قرآن سمجھ کے نہ پڑھتا تو مجھے پتہ ہی لگتا قرآن مجھ پہ فرض، اور آپ یقین جانے جس دن یہ پتہ لگا قرآن مجھ پہ فرض ہے میں اپنی کیفیت نہیں بتا سکتا، جو میری حالت تھی کہ یا اللہ
मुझे यही नहीं पता इसमें लिखा हुआ क्या है, मेरे ऊपर फर्ज है तो मैंने किया क्या है अब तक, मैं कर क्या रहा हूं। क्योंकि आज देखिए जिस इस्लामिक गुमगश्ता की हम तलाश में हैं, अगर वाकई है वो कुरान में, हमें क्या मिला नस्ल दर नस्ल। मैं जब पैदा हुआ मुझे वो दिन याद नहीं है, लेकिन मेरे घर में जब सामने बच्चे पैदा होते हैं तो उनकी थोड़ी समझ आते ही थोड़ा सा हुआ तो फिर अल्लाह अल्लाह सिखाते हैं, फिर उसको ला इलाहा सिखाते हैं, उसके बाद उसको कलमा सिखाया जाता है, फिर उसको कुछ सूरतें सिखाई जाती हैं, फिर उसको नमाज सिखाई जाती है, फिर उसको एक चीज हमारे यहाँ ईजाद हुई है उसको नाजरा कुरान पढ़ाने में बिठाया जाता है, यानी उसे देख सकता है, उसका नजारा कर सकता है, फहम की गुंजाइश नहीं है, उसको अंदर उतारने की गुंजाइश नहीं है। और उसको जब मुकम्मल हो जाता है, जब शुरुआत होती है तो रस्म होती है हस्बे इस्तेदार, और जब वो मुकम्मल हो जाता है तो एक रस्म होती है कुरान पढ़ना। आप सब पढ़ने लिखे लोग, क्या कोई किताब बिना समझे पढ़ी आज सिवाय कुरान के? और बड़े अहतमाम से हर रमजान में बिना समझे सुनते नहीं हैं, बल्कि झंडे गाड़े जाते हैं कि 3 दिन वाला सुन लिया, कि 10 दिन वाला सुन लिया, और 3 सुन लिए 6 सुन लिए। हमारी बहनें और ख्वातीन फोन पे गुफ्तगू करती हैं कि इस महीने में कितने कुरान ख़त्म किए, मैंने तो 6 पढ़े, मैंने 3 ख़त्म किए, वाकई इतने ख़त्म किए कि ख़त्म कर दिया, ख़त्म मोहर लगा दी, ख़त्म कर दिया, फिनिश कर दिया। क्योंकि हमारी ज़िंदगी के अबवाब में इसका कहीं कोई जिक्र नहीं मिलता, वो कुरान जो हमारे ऊपर फ़र्ज़। क्या तुमने उसे देखा है जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना खुदा बना लिया? क्या तुम ऐसे शख्स को रहे रास्त पर लाने का जिम्मा ले सकते हो? क्या तुम समझते हो कि इनके अक्सर लोग सुनते हो समझते हैं ये तो जानवरों की तरह है, बल्कि उनसे भी गए। ये मैंने आयत इसलिए चुनी कि जब हमें ये नहीं पता कुरान ने क्या लिखा हुआ है, हमने कभी उसे समझा नहीं, तो फिर हम अपनी जिंदगी किस तरह गुजारते हैं? अक्सरियत हमारी मनमानी, इट्स माई लाइफ, जो स्लोगन आपने सुना, मेरी जिंदगी कैसे चाहे गुजार। तो कुरान ये कहता है कि ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने नफ्स को अपना खुदा बना रखा है। तो यहां पे खुदा भी डिफाइन होगा, कुरान ने खुदा को डिफाइन कर दिया, जिसको आप फॉलो करें वो आपका खुदा है, जिसके आप इत्तेबा करें वो आपका खुदा है, जबान से आप कलमा कितना पढ़ रहे हैं, कितनी तस्बीहात किस अल्लाह की पढ़ रहे हैं वो डजंट मैटर, आप अमल किस पे कर रहे हैं, किसकी इत्तेबा कर रहे हैं, किसके अहकाम पे चल रहे हैं। अगर हम कुरान को समझ के नहीं पढ़ते तो ये बात तो तय है कि अल्लाह के अहकाम पे तो नहीं चल रहे। तो जब अल्लाह के अहकाम पे नहीं चलते तो किसी और के हुक्म में चलते होंगे, जब किसी और हुक्म में चलते होंगे तो यानी शिर्क है। अब उसको माफ़ी के साथ कहूँगा कि जो हमारे फुकहा हज़रात हैं या अहले शरा हैं वो उसको खफी शिर्क कहें या कुछ भी कहें, लेकिन मेरे नज़दीक शिर्क तो शिर्क है। क्योंकि इस मामले में बंदगी के मामले में ग्रे एरियाज नहीं है कि ज़्यादा ब्लैक और वाइट, या तो आप अल्लाह की बंदगी में हैं या नहीं, जो ग्रे एरिया है वही शिर्क, और उसी को सख्त तरीन नापसंद किया गया है। बिल्कुल इस तरह है कि आज अगर मैं मौलाना आजाद नेशनल यूनिवर्सिटी की नौकरी करके वहां से तनख्वाह ले रहा हूं और कोई ये कहे कि भाई क्या जरिया है आपकी किफालत का, क्या करते हैं, तो मैं कहूँ भी कुछ पैसे जामिया से मिल जाते हैं, कुछ अलीगढ़ से, कुछ मानू से, तो कोई इसे पसंद करेगा? जो मालिक सब कुछ दे रहा है उसके साथ जब हम दूसरों को जोड़ते हैं तो ऐसा ही हिमाकत हमें इस बात कि जो मेरा सस्टेनर है, जहां से मुझे सब कुछ मिल रहा है, मैं उसके साथ दूसरों को भी शामिल कर रहा हूं। तो ये बहुत अहम तलब चीज है जिसे हमें सोचना चाहिए कि हमारी जिंदगी हमारे शबरोज के संदाज से गुजरते हैं। क्योंकि इसमें देखिए सबसे तकलीफ दे बात यह है जो मैं आपसे जो मेरा कंसर्न है कि आज हम इस्लाम के नाम पर वो चीज चला रहे हैं जिसको इस्लाम का एक मिनिस्क्यूल तो कहा जा सकता है, वो भी नहीं। उसकी वजह यह है कि जो समाज और जो पैकर और जो किरदार इंसान बनाता था वो हमें वो अरकान नहीं दे रहे। कुरान तो ये कहता है कि वला तहिनू वला तहज़नू अंतुम अलऊन इन कुंतुम, अलऊन में से होंगे, वी विल बी अमंगस्ट द बेस्ट
इन कुंतो मोमिन अगर तुम मोमिन हुए, क्या हम ये नहीं सोच सकते कि अगर आज हम वर्स्ट ऑफ द वर्स्ट हैं तो क्या हमारे लिए बहुत बड़ा सवाल यह निशान नहीं है कि हम मोमिन नहीं है वरना यह हाल ना होता। जब अल्लाह ताला ने जिक्र किया कि हमने इंसान को बेहतरीन साख पे बनाया, लगत खला खला इंसान अपने हस्ती तकवीम, फौरन ये भी बताया कि सुम्मा रददना हो असला साफिरीन, फिर उसको हमने वर्ष से वर्ष बना दिया, इल्ला लजीन आमनू वअमिलुस सालिहात, सिवाय उनके जो ईमान लाए और अमल सालेह करते हैं। गोया कोई कौम, कोई फर्द, कोई ग्रुप अगर अमल सालेह में मुब्तला नहीं है तो कुरान की रूह से वो असला साफिरीन में आ जाएगा। हम अमले सवाले का तस्वुर ही रखते हैं, हमारे यहाँ जो तर्जुमा नेकी हुआ नेक काम हुआ उसमें हमारी नज़र, माफ़ कीजिएगा इस जसारत के लिए, मुसल्ले तस्वीर और हरम से आगे जाती है, इंसान के दिल तक जाती नहीं, बिलखते बच्चे की तरफ जाती नहीं, बेवा के आंसू दिखते नहीं, जाहिल को नंगा करते हम देखते नहीं। वो अल्लाह जिसने अपनी सिफत ये बताइए कि अल्लाह जी अल्लाह कलम मालम इंसान मालम याद, वो एहतमाम हमने किए नहीं। हमारे सामने जाहिल बच्चे टहल रहे हैं, मेरा बच्चा बड़े अच्छे कॉन्वेंट में जा रहा है, बड़ी अच्छी स्कोरिंग ला रहा है, शाम में ट्यूशन भी पढ़ता है, और उसका भारी बस्ता है गरीब बच्चा जो मेरे घर में रहता है सुबह को लेके भी जाता है, और मेरा दिल फटता नहीं कि एक बच्चा दूसरे बच्चे का बैग लेके, ये नज़ारा मैंने अपनी गली में भी देखे जाके कि साहेब सरबत लोगों के बच्चे दूसरा बच्चा बैग लेके चल रहा है उनका, इन दो बच्चों में फर्क क्या है? अपॉर्चुनिटीज का मौके जो समाज देता है, जो हमारी जिम्मेदारी है, यानी फिर वही कि हम फर्द की जहनियत से आगे नहीं बढ़ पा रहे बावजूद इसके कि अपने आप को मुस्लिम कहते हैं। मेरे तमाम वसाइल, मेरे तमाम फोकस, मैं, मेरी फैमिली, मेरा घर, उससे आगे कुछ नहीं है। आई जस्ट डोंट बॉदर, आई जस्ट डोंट केयर, क्योंकि ये मेरे दीन का हिस्सा रहा नहीं गया। मुझे ये सिखाया गया कि पांच वक्त नमाज पाबंदी से पढ़नी है, महीने के 30 रोजे रखने हैं। यहाँ मैं अर्ज करूँ कि मेरा पतन ये मतलब नहीं है कि इन चीज़ों की अहमियत या ये फर्ज नहीं, मेरा कंसर्न ये है कि वो कौन सी कुरान की आयत है जो ये कहती है कि अकीम सलात व आतु ज़कात, तो फ़राइज में आ गया लेकिन कुल्ली बाटी या कुल्लू लत्ती का अहसन फ़राइज में नहीं आया। किसी ने फर्ज के तौर पर बताया नहीं, कहीं तबलीग हुई, कहीं जिक्र नहीं। आप देख लीजिए सारे जिक्र, फिर हमारे तुम्हारे खुद पे तमाम दे बयाना इन्हीं के ऊपर टिके रहते हैं। अब इस फहरिस्त में नई फहरिस्त और आ गई उम्र की, चलो उम्र कुछ भी होता रहे खानदान में, गली में, मोहल्ले में, और आप बहरहाल क्या इसमें अर्ज करूँ, लेकिन कुरान कहीं ये नहीं कहता कि अगर तुमने उम्र नहीं किया तो तुमने दीन को झुटला दिया, लेकिन कुरान ये जरूर कहता है कि अगर तुमने यतीमों के साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया, अगर डिस्प्लेस लोगों के लिए खाने के नजर नहीं किए, लंगर नहीं चलाए तो तुमने दीन को झुटला दिया, ये कुरान कहता है। उस तरह फोकस नहीं है, फोकस उन चीज़ों पे है जिनकी अहमियत है लेकिन उतनी नहीं है। हमें देखिए प्रायोरिटाइज करना पड़ता है, जब आप तनख्वाह लेके आते हैं या जब टाइम होता है आपके पास, सेमेस्टर एग्जाम में 20 दिन बचे हैं तो आप टाइम टेबल बांटते हैं अपना कि इकोनॉमिक्स के लिए इतना वक्त देना है, हिस्ट्री के लिए इतना वक्त देना है मुझे, आप मैनेज करते हैं अपने रिसोर्सेज को, चाहे वो फाइनेंशियल हो या टेक्निकल। तो आपके अपने रिसोर्सेज मैनेज होने चाहिए, अपनी प्रायोरिटीज तय होनी चाहिए। बाहर क्या, तो यहां मैं अर्ज कर रहा था कि जिस चीज की हम इत्तेबा करते हैं वो हमारा खुदा होता है, और अगर हम नफ्स की इत्तेबा करते हैं, हम नफ्स में समाज, रस्म व रिवाज, हर चीज कंटेम्प्रेरी। परसों में जाकिर नगर में था तो एक हिजाब की दुकान पे कुछ ख्वातीन एक बच्ची को लेके आई थी, उसको हिजाब दे, और वहां गुफ्तगु ये थी कि भाई आजकल तो जो है उस हिसाब से दे दो, ये बच्चे हमारे आजकल के हिसाब से पहनते, हमारे तो सुनते। अब मैं ये सोच के सर पीट रहा था कि ये अगर नहीं सुनते तो क्यों नहीं सुनते, क्या आपने अमलन इनके सामने नमूना पेश किया, और क्या आपने कन्विंस किया, कभी थप्पड़ लगाया होगा, डाटा होगा, उसके बाद समझे हाँ पता हो गया, इत्मा में हुज्जत बैठ गए। ये मुस्तकिल की एफर्ट है, और इसको नहीं कर सकते तो बच्चे मत पैदा कीजिए, मत कीजिए शादी,
एक बारे गला है उठाने के लिए तैयार हो तो उठाइए। आप फाइनेंसर नहीं है बच्चे के, हम सिर्फ फाइनेंसर समझते हैं अपने आप को। बच्चे का मतलब ये है कि उसको पैसे मिलते रहे, अच्छे स्कूल में पढ़ा दो, अच्छे घर में दे दो, और जैसे वो बाइक मांगे बाइक दे दो, गाड़ी मांगे गाड़ी दे दो, जो मांगे दे दो, लड़की मांगे शादी दे दो। ये हक नहीं है, ये तरबियत नहीं है, ये बाहर बात बढ़ जाती है। मैं आगे चलता हूँ क्योंकि वक्त का मुझे एहसास है। सर मुझे इजाज़त है थोड़ी सी बात, अगली चीज जो मैं आपके सामने पेश करूंगा, क्योंकि अक्सर लोग उम्मीद है कि होता क्या है, मैं खुल के बात कर रहा हूँ, मैं ट्रांसपेरेंट आदमी हूँ, और माफ़ी के साथ आपसे कि जो बुरा लगे उसको दरगुजर कर दीजिएगा, बिल्कुल भूल जाइएगा यहाँ पे, और आप अच्छे मेज़बान हैं, मेहमान आया हूँ, मुझे बात कर दीजिएगा, जाने दीजिए। अक्सर लोग ये कहते हैं कि नहीं भाई ये तो सिर्फ नबी पे फर्ज हुआ था कुरान, अगर ऐसा था तो चलिए आगे देखिए ये आयत क्या कहती है। इत्तेबा करो जो तुम्हारे रब की तरफ से नाजिल किया गया। बात यहाँ पे मुकम्मल हो जाती है, लेकिन आगे इसकी वजाहत की गई है कि वाला तकरार में दिन नहीं होगी, किसी और औलिया की इत्तेबा मत करना, किसी वाले की इत्तेबा नहीं करनी, यू हैव टू फॉलो व्हाट हैज बीन रिवील्ड टू यू। अब इसको कहां फिट करेंगे आप? हर उस शख्स को, चाहे वो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हो, जब कुरान खोलेगा अपनी जबान में तो उससे कहा गया है कि यू फॉलो व्हाट हैज बीन रिवील्ड टू यू टू द ह्यूमैनिटी। देखिए एक बड़ा, मैं अक्सर इसका जिक्र करता हूँ, मातम करता हूँ, शिकवा करता हूँ, गिला करता हूँ, शर्मिंदा हूँ, अल्लाह से माफी का ख्वासगार हूँ, जो जब तक नहीं मिलेगी जब तक मैंने इस्लाह नहीं कर ली इस गलती की अपनी, क्योंकि कुरान का फलसफा ताबू वसलहू का है कि तौबा के बाद इस्लाह करनी है और दोबारा वो चीज़ नहीं करनी। वो हमने क्या गलती करी है कि हमने कुरान को मुसलमानों की किताब देखने किया, ये मुसलमानों की किताब नहीं, पूरी इंसानियत के लिए। हमने यहाँ पे भी अपना ठप्पा लगा के इसको एक तरह से एक्सक्लूसिव बना दिया, जो बेहतरीन और मोस्ट इंक्लूसिव गाइडेंस थी इंसानियत के लिए, हमने कहा हमारी किताब। अब इसमें नेचुरली एक बायस क्रिएट होता है, कितने मुसलमान हैं जो गीता पढ़ते हैं, कितने मुसलमान हैं जो रामायण पढ़ते हैं, महाभारत पढ़ते हैं। दूसरे धर्म के लोग दूसरे धर्म की ग्रंथ नहीं पढ़ते, एक तो ने अपने ग्रंथ का टाइम नहीं होता, जैसे हम लोग हैं दूसरे की ग्रंथ कहाँ पढ़ेंगे। तो इस धब्बे की वजह से ये किताब दूसरा आदमी लेने में खिंचा है। अब इस धब्बे को धोने के लिए हमें कोशिश करनी पड़ेगी बार बार, आप सब करें, लोगों को आयतें दिखाएं जो बताती हैं कि हुदल लिन्नास है, ये पूरी इंसानियत के लिए किताब थी, ये कुछ नहीं करती, ये पूजा पाठ नहीं सिखाती। मैं फिर अर्ज कर रहा हूँ, ये पूजा पाठ नहीं सिखाती, ये आपको एक अच्छा इंसान बनाती है, हु इज गुड टू अदर्स, जो समाज के लिए एक नाफे एक फायदेमंद इंसान है, जो दूसरों की पहले सोचता है अपनी बाद में सोचता है, ये ऐसा इंसान बनाती है, ऐसा समाज वजूद में लाती है जो आज के तमाम मसाइल का हल है। और अगर इसके साथ ये तासु वाबस्ता ना होता तो यकीनन मंजरनामा आज दूसरा। तो यहाँ पे देखिए इस बात की वजाहत है कि हमें इत्तेबा कुरान की करनी है। और आखिर में मैं तीसरी सिलसिले की स्लाइड जो दिखाऊंगा कि सूरह फातिहा में हर नमाज में जो हम दुआ मांगते हैं कि हे देना सराता मुस्तकीम, हमें सीधा रास्ता दिखा दे, कुरान इसका जवाब देता है कि वन्ना हाजा सराते मुस्तकीम में फत्ता में, ये मेरा सीधा रास्ता है, इसकी इत्तेबा करो। यस हाँ, ये मेरा सीधा रास्ता है, बस इस पर चलो, दूसरे रास्तों पे ना चलो, तुम्हें इस रास्ते से जुदा कर लेंगे, इसने तुम्हें इसका हुक्म दिया ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। ज़ालिकुम वस्सा हुक्म दिया गया है इस बात का कि सिर्फ इसी रास्ते का इत्तेबा करना है। तो देखिए कुरान फर्ज, सिर्फ कुरान की इत्तेबा करनी है, अगर इसके बताए हुए रास्ते पर आप नहीं चल रहे, दूसरे रास्ते पर चल रहे हैं, तो एक तो मना किया गया है, दूसरी कि वो रास्ते आपको गुमराह कर देंगे, वहाँ नहीं ले जाएंगे जहाँ आपको कुरान ले जाना चाहिए। इन तीन नुकात के पस मंजर में आप गौर कीजिए कि अगर हम कुरान समझ के नहीं पढ़ रहे, हम कुरान पर अमल नहीं कर रहे, तो हम मुस्लिमा लगा कह सकते हैं कि अल्लाह के हुजूर में। सीन नामीन का मादा जो है, देखिए बंदगी इस्लाम इतवा ये चीज़ें जुड़ी हुई हैं, दीन, मैं उसका मुस्लिम जल्दी तो होऊंगा जब सबमिट करूं, उसके अहकाम पे चलूं। हमने चेरी पिकिंग करी, कुछ अहकाम कुरान के उठाए, उन
उनको फर्ज डिक्लेयर किया और उन पर अमल किया और बाकी कुरान इतना बंद कर दिया कि मुझे आप ये कहने दें कि मैंने बचपन में एक रिवायत सुनी है कि क़यामत की निशानियों से एक निशानी होगी कि कुरान करीम के अल्फाज हो जाएंगे। ये मैं समझता हूँ कि इश्तेहारा है, सिम्बॉलिक है। सचमुच प्रिंटेड वर्ड तो पुराने फोटोकॉपिंग मशीन का होता था, जब वो छिछी छिछी करके चलाते थे, पता नहीं पुराने लोगों ने देखी होगी जीरोक्स तो शर्मा फोटो स्टेट क्या होती थी, वो एक डिब्बे में पता नहीं बाजरा सा भरा रहता था, वो यूँ छिन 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 घुमाते थे और एक कॉपी तैयार होती थी, छः महीने बाद उसके अलावा गायब होते थे और वो पावर ऑफ अटॉर्नी गायब हो जाती थी, इसकी फोटोकॉपी वो हुआ करती थी और ज़मीनें फिर से बिकने लगती थी। तो ये अल्फाज किस तरह गायब होंगे? देखिए, लफ्ज़ जो है उसका वजूद उसके मफहूम से कायम है, वरना लफ्ज़ बेकार है। लफ्ज़ मफहूम से वजूद में है वरना बेकार है। जब कुरान हम पढ़ के समझते नहीं है तो हमारे लिए तो ये नॉन एग्जिस्टेंट है, तो इसके हरूफ तो मालूम हो चुके, क़यामत की निशानी मुकम्मल। कुरान डज नॉट एग्जिस्ट फॉर अस, क्योंकि ना हम इसे पढ़ते हैं ना समझते ना है, बल्कि हकीकत तो ये है कि इतना खलपत कर देते हैं कि किरत को तलावत कहते हैं। हमारे प्रोग्राम बिना समझे कुरान की तलावत से शुरू होते हैं। ते लाम वाव का मादा बिल्कुल अलग है, उसमें पढ़ के समझ के अमल करने का महबूब शामिल है। रागिब उस पर लिखते हैं कि एक इत्तेबा जिस्मानी होती है, वल कमरी जा तला, चांद सूरज के पीछे चला, ये जिस्मानी इत्तेबा है। एक फिक्री इत्तेबा होती है, अल्लज़ीना आतैना हुम किताबा यतलूना वक्त तिलावत उलाएगा यूमिनून भी वामा यकफुर भी फाउलाएगा वो खास, कि जिनने हमको किताब दी है वो उसकी तिलावत उस तरह करते हैं कि तिलावत का हक है, उलाएगा यूमिनून भी, यही लोग ईमान वाले हैं। अगर तिलावत से पढ़ना होता तो कितने लोग कुरान पढ़ते हैं? मेरा एक दोस्त है यूनिवर्सिटी ऑफ फ्लोरिडा में, रिचर्ड फोर्ड्स, वो इस्लामिक स्टडीज पढ़ाता है, बहुत इस्लाम पे काम करता है, कई बार उसे हिंसे, तो क्या उसे मैं मोमिन कह दूँ? तिलावत है ते ला वाव का मादा, पढ़ना इत्तेबा के वास्ते, समझना इत्तेबा के वास्ते, किरत सिर्फ पढ़ना है। रागिब लिखते हैं कि तिलावत में किरत का मफहूम शामिल है, किरत महज पढ़ना है, तो हम किरत करते हैं लेकिन तिलावत नहीं होती। लेकिन हमारे लफ्ज़ क्योंकि हम ये तक फहम नहीं रखते, सोचते नहीं हैं, जो कुरान यतफक्करून यतदब्बरून याकुलून की गर्दान करता आता है उसके मानने वाले अकल का इस्तेमाल नहीं करते। उसकी भी एक स्लाइड में आगे आपके सामने पेश करूंगा। तो मेरा अर्ज ये है कि 3.5 आयतों का इस्लाम है जिसको हम फॉलो करते हैं, जो हमें नमाज रोज़ा ज़कात हज सिखाता है, और ताज़ा इजाफा हो रहा मैंने आपको बताया। इसमें भी एक मजा देखिए, मैं पुरानी दिल देता हूँ आपकी जगह जसारत के लिए, यहाँ बहुत ही पढ़े लिखे लोग बैठे हुए हैं, पुरानी दिल्ली में शाबू होते हैं, उन्हीं में से एक मैं हूँ, कुछ पढ़ लिख लिया मैं हूं ना, अपने आप को सबसे पहले कह रहा हूं तो मैं अच्छा जी, तो मैं ऐसी कर रहा हूं कि वहां पे एक कहावत है कि 11 महीने का गोबरा और 1 महीने का उमरा, क्योंकि ये कहा जाता है जो उमरा करके आ गया वो समझो जैसे माँ के पेट से धुल के आ गया, यानी गंगा नहा के आ गए, डुबकी लगा के आप सारे गुनाहों से पाक। इस तरह के तसव्वुरात जब राइज हो, यानी एक ऐसा एजुकेशन सिस्टम जिसमें कुंजियाँ चलती हैं, शॉर्टकट्स, तो टेक्स्ट को कौन पढ़े? 4 सवाल रट लो इम्तिहान में पास हो जाओगे, 5 नमाज पढ़ते रहो, 30 रोजे रखो, जिसको मैं 5 मिनट 30 साल उसको कहता हूँ जन्नत तुम्हारी पक्की, और ना सिर्फ पक्की बल्कि उसके साथ जो हमें ज़ोम और तअस्सुब आता है कि मेरी तकबीर उदा कभी नहीं छूटी, जमात तो दूर की बात है, इनमें बुराई कुछ नहीं है, मैं फिर कहूँ इनको मैं इस अंदाज से कह रहा हूँ क्योंकि हमने स्पॉटलाइट इस पर रख दी है, बाकी मंजर अंधेरे में चला, पूरा कुरान अंधेरे में चला गया, एक चीज़ पर फोकस करना, इनकी अहमियत से इनकार नहीं। लेकिन इसमें एक अहतमाम और कर लीजिए कि 2 अंदाज की सलात का कुरान में जिक्र है, हमें खुद फैसला करना है कि हमारी सलात क्या है। एक सूरह माउन की सलात, फवाइलुल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युरावूना यमनून, के वैल है, वैल बहुत भयाना इलाका है जहन्नम का, वैल है उन तमाम मुसल्लियों के लिए, मुसल्लीन की बात है, बेनमाजी की बात नहीं है, जो दिखावा करते हैं अपनी नमाज से गाफिल हैं और देने की चीज़ों को रोक के रखते हैं। यहाँ पे मैं ये जानता हूँ
कि मैं अल्लाह के लिए नमाज पढ़ता हूँ, इखलास में दिखावा नहीं करता, तो ये पॉसिबिलिटी रूल आउट होगी। दूसरी चीज़ जो रोया से आई कि क्या ये इनकी नमाजों में सब्सटेंस है या खोखली है। सब्सटेंस का जवाब सूरह ताहा 14 लिख लीजिए, देख लीजिएगा। अकीम सलात अलैहि, मेरे जिक्र को कायम करने के लिए सलात कायम करो, जिक्र है कुरान, यानी मेरी नमाजें मेरी जिंदगी पर अगर कुरान का इतलाक नहीं कर रही, दे आर नॉट इम्प्लीमेंटिंग कुरान इन माई लाइफ, तो मुझे डरना चाहिए कि सूरह माऊन की सलात नहीं। ताहा 14 में साफ लिखा है कि अकीम सलात अलैहि, क़याम सलात क़याम कुरान है। अगर वो नहीं है तो फिर है क्या? एक रस्म है या मुझे कहने दीजिए पूजा पाठ। हम अल्लाह ताला को इंसान की सतह पे लाके उसको मस्का लगा के उससे माफी चाहते हैं, वो सबसे बड़ा इंसाफ है, उसने कह दिया कि जर्रा बराबर भी नेकी की है तो खुल के आ जाएगी, जर्रा बराबर अगर शर की है तो खुल के आ जाएगी, और उसका इंसाफ हो, वी विल गेट वॉट वी हैव बीन डूइंग, वी विल रीप वॉट वी हैव सोन। कर्मा, ये कर्मा की दुनिया है, मकाफात अमल कुछ भी कह लीजिए, जो करेंगे उसको भुगतना है, शॉर्ट टर्म में भी लॉन्ग टर्म में भी, यहाँ पे भी वहाँ पे। अच्छे कर्म अच्छा नतीजा, बुरे कर्म बुरा नतीजा, इसमें कहीं भी गुंजाइश नहीं है, वरना आप मुझे कोई बता दीजिए कि किसान निबोली बोता है, नीम की निबोली, और मुसल्ला बिछा के बैठ जाता है, सिफली अलवी जलाली कितने भी अमालों से सिखा दीजिए, कोई वजीफा पढ़ ले आम का दरख निकाल, दावा है मेरा, जितने अमलियात की दुनिया वाले हैं कोई भी अमल ले आइए उसे सिखा दीजिए, नीम की निबोली लेके आम पैदा कर दीजिए, नहीं हो सकता। जो बोएंगे वही काटेंगे, इस बात को हमें जहन रखना। तो आप देखिए कुरान से दूरी से जो हमें सबसे ज्यादा नुकसान हुए, खासकर आजकल के पैराए में, न सिर्फ इस मुल्क में बल्कि दुनिया भर में, उसमें मैं चंद चीज़ें आपके सामने रखूंगा, सिर्फ समाज से जुड़ी हुई, बाकी तो बहुत चीज़ें हैं, औरतों से जुड़ी हुई, बच्चों से जुड़ी हुई, माल से जुड़ी हुई, क्योंकि कुरान से जब हटें हमारे तसव्वुरात चीज़ें, हम बिल्कुल एक अजीब चीज़ बन के रह चुके हैं, सेल्फिश बन चुके हैं, सिर्फ अपने ज़ात के बारे में सोचते हैं, खुद अपने सगे खून अपने घर वालों के लिए नहीं सोच सकते। पहली चीज़ जो मैं आपके सामने रखूँगा बहुत छोटी लेकिन बड़ी जान में आए थे, वह लगत करना न बनी, हमने बनी आदम को इज्जत के लिए पैदा किया, वी हैव कन्फर्ड डिग्निटी ऑन द चिल्ड्रन ऑफ एडम, जब बनी आदम कहा गया तो उसमें तमाम इंसानियत आ गई, क्योंकि देखिए इंसानियत के दौर चले हैं आदम से, नूह से, अदवार हैं, लेकिन आदम तो पहले इंसान, इंसान की औलाद को अल्लाह ताला ने इज्जत का हुक्म दिया है। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सैयद पठान चमा चूड़ा जो भी है, अगर मैं मुसलमान हूं और ये कुरान का हुक्म मुझ पर फर्ज है, मुझे हर इंसान की इज्जत है। इंसान की जब आप इज्जत करते हैं तो उसके अफकार की, उसके अकायद की, उसकी पसंद नापसंद हर चीज की इज्जत की जाती है, और ये टोटल पैकेज है। यानी एक शख्स कितने ही मुखालिफाना बागियाना जहरीले ख्याल तो तसव्वुरात रखता है मेरे दीन के बारे में, मेरे अल्लाह के बारे में, मेरे रसूल के बारे में, मुझे इज्जत उसकी फिर भी करनी है, लेकिन इस मजहब के नाम पे, इस्लाम के नाम पे, मुसलमानों के नाम पे कायम हुए पड़ोसी मुल्क में क्या हालत है कि शाते में रसूल फांसी लगा दो, एक मजहब बनवा रखा, ये कौन सा इस्लाम? मैं खुल के बात कह रहा हूं, ये कौन सा इस्लाम? वो ये कहते हैं, बल्कि इसकी मैं आपको आगे एक स्लाइड है उसमें मैं इस बात को आगे लेके चलूंगा। तो हमें इज्जत हरी बेइज्जत करने का नहीं है, क्योंकि देखिए जब जब मैं बेइज्जत किसी को कर रहा हूँ मैं तकजीब का मुंतकिब हो रहा हूँ कुरान के साथ। कुरान के अहकाम की तकजीब यह है कि जानते बूझते उन पर अमल ना करना, उनको छुटाना तकजीब, इनकार ना करना कुफ्र है, दूसरे के अमल करना कुरान पर अमल ना करना शिर्क है, अंदर कुछ बाहर कुछ मुनाफिकत है, लेकिन मेरे ऊपर ये लाजिम है कि मैं कुरान की तकजीब ना करूं। अब इसको इस रूप से सोचिए कि अगर हम बचपन से बच्चों को अपनी तरबियत देंगे बेटा हर एक की इज्जत करनी है, ये घर में माहौल नहीं है, हमारे यहाँ पोलराइजेशन हैं, हम भीख भी देते हैं तो कोई घेरवे कपड़े में कश्कूल लिए हुए पंडित टाइप का आता है तो हमारा हाथ रुक जाता है, हम अल्लाह के नाम की भीख देते हैं,
श्री राम के नाम पे भीख नहीं देते, भगवान के नाम पे भीख नहीं देते, क्यों? साईं तो साईं, उसके अकाई ने इसके साथ वो देखा। आपको तो ये जवाब देना है कि मुस्तहिक आपके पास आया था, आप साईं आया था, आपने उसकी जरूरत क्यों नहीं पूरी करी? तो मिक्स्ड अप ये चीजें, क्यों? क्योंकि कुरान से हमें जो अकायद दिए गए, जो चीजें दी गई हैं, उन्होंने हमको एक्सक्लूसिव बना दिया है। जो इंक्लूजन के लिए आई थी उनको हमने दूसरा टर्न देके बिल्कुल गुगली की तरह उनको इंक्लूजन में तब्दील कर दिया, एक्सक्लूजन में तब्दील कर दिया, एक्सक्लूसिव होकर चले गए। दूसरी एक चीज जो मैं आपके सामने पेश करूंगा इसी से रिलेटेड है कि ये लोग अल्लाह के सिवा जिनको पुकारते हैं उन्हें गालियां देते, यानी दूसरे के खुदा को गाली नहीं देनी, अल्लाह का हुक्म है। पहले तो ये इज्जत करनी है, जब इज्जत करनी है और उसके अकायद की इज्जत करनी है, आप यकीन जानिए, मैं इस बात का एतराफ करता हूँ आपके दम सामने कि मैं दिल से इज्जत करता हूँ श्री राम की, राम ने कहता श्री राम, क्योंकि ये हुक्म है। बनी आदम में से थे या नहीं थे, इज्जत करनी है, उनके अफकार उनके अकायद वो जवाब दे, मैं अपना जवाब दे, मेरे रब का हुक्म ये है, यानी कि इज्जत करनी है। फिर वो अगर किसी तबके के जो मेरे साथ जीने वाले लोग हैं उनके अगर वो खुदा हैं तो मैं उनको क्यों बुरा कहूंगा? फिर कुरान ने स्पेसिफिकली मना किया, क्या हम हजरत ईसा को बुरा कहते हैं? उनको पैगंबर मानते हैं और ईसाइयों को उनका जो हम दोष देते हैं या समझते हैं कि उन्होंने हजरत ईसा को खुदा बनाया, कौन ये गारंटी से कह सकता है कि श्री राम के जी के जो हिस्टोरिकल फिगर से अपने वक्त के पैगंबर नहीं होंगे? कोई गारंटी दे सकता है? इतने पैगंबर भेजे गए, कुरान ये कहता है हर जगह हर जमीन में हर जमाने में हिदायत के लिए लोग भेजे गए। मुमकिन है जिस तरह हजरत ईसा को तबका अपना खुदा बना लेते हैं उन्होंने उनको बना लिया, तो कहीं से कोई जवाब नहीं मिलता कि हम बुरा कहें। और ये चीज़ अगर हम छोड़ देते तो कितनी नफरतें खत्म होती, कितनी नफरतें खत्म होती हैं इस बात की वजह से। अब देखिए तीसरी आयत बहुत अहम है, ये दो आयतें हैं इस सिलसिले की, एक मैंने ली है। अल्लाह इस किताब में तुमको पहले ही हुक्म दे चुका है कि जहाँ तुम सुनो कि अल्लाह की आयत के खिलाफ कुफ्र बका जा रहा है और उनका मजाक उड़ाया जा रहा है, वहां ना बैठो जब तक कि लोग किसी दूसरी बात। सीधी विज़डम, यानी कहीं पे अल्लाह उसके रसूल की आयत का मजाक उड़ाया जा रहा है, बुरा कहा जा रहा है, तो उन लोगों से भी आपको परमानेंटली कुरान डिस्करेक्ट नहीं कर रहा, कह रहा है जब तक वो अपना टॉपिक चेंज ना करो उनसे अलग हो जाओ, उसके बाद फिर उनसे जुड़ जाओ। ये कुरान है जो फर्ज है, जो हिदायतनामा है पूरी इंसानियत के लिए। हिकमत क्या है? हिकमत ये है कि जो लोग आपके और खुदा के बारे में गलत ख्याल रखते हैं उनसे आपको ज्यादा दोस्ती करके जोड़ना चाहिए ताकि उनके गलत ख्याल की इसलाह कर सके। अगर आप उनसे कट गए तो उनकी इसलाह कौन करेगा? जब हजरत रसूल करीम से जिब्राइल अलैहि सलाम पूछते हैं कि अगर आप कहें तो इन दोनों पहाड़ियों के बीच में लोगों को कुचल के रखते हैं जिन्होंने पत्थर मार मार के आपको इतना जख्मी किया खून से जूते भर गए, अगर आप उस वक्त इजाजत दे देते और बद्दुआ दे देते तो कितने बड़ी आबादी मुसलमान होने से महरूम रह जाती और जहन्नम रसीद हो जाती। आपके एकोमोडेशन ने और कितनी ताकत वहां से इस्लाम को मिली हिस्टोरियन जानते हैं, तो हिस्ट्री से वाकई मिली, दो अस्ताद बैठे हैं। हमें नफरत करने वाले से ज्यादा जुड़ना है, ज्यादा उसके साथ इंटरेक्ट करना है, ज्यादा उसकी खिदमत करनी है, मुझे कहने दीजिए वी मस्ट सर्व देम, क्योंकि दिल जीते जाते खिदमत, ये दिलों की लड़ाई है, ये अफकार की लड़ाई है, उनकी खिदमत कीजिए, उनसे जोड़िए, विन देयर हार्ट्स, जो हमारे कुछ भाइयों ने किया है। अगर आप अपने मुल्क की और मजाहिब की तारीख पढ़ें, कुछ अकाइद के लोग हैं जिनकी खिदमत उनके दीन का हिस्सा है, सर्विस इज देयर मोटो। हम कोशिश करते हैं कि हमारे मरीज उनके अस्पतालों में जाएं, हमारे बच्चे उनकी स्कूलों में पढ़ें, क्योंकि दे हैव ए मिशन टू सर्व। हमारा नहीं था क्या? हमारी किताबें अलग थी, हमारे अकायद अलग है, हमारे मुसलमान की ईमान वाले की तो पहचान ही है कि ये हर रसूल पे हर किताब पे अल्लाह की हर चीज़ पे ईमान रखता है, सब पे ईमान रखना हमारा हिस्सा। दूसरी बात इससे अगली, बुराई को उस तरीके से दफा करो जो बेहतरीन हो। इत्तफाक का लफ्ज आया, बुराई का बदला बुराई करके आप उसे खत्म नहीं कर सकते, यू कैन नॉट एलिमिनेट,
उसको एलिमिनेट करने के लिए यू हैव टू ब्रिंग आउट ए गुड सॉल्यूशन. अच्छा करना जो मैंने आपसे अभी अर्ज किया ना कि जो लोग नफरतें रखते हैं उनके साथ बेहतरीन सुलूक कीजिए, खिदमत कीजिए, उनकी बुराइयों के जवाब में बेहतरीन भलाई कीजिए. यू विल विन हार्ट्स. खुद कुरान ही कहता है तुम देखो वो तुम्हारे बेहतरीन दोस्त बन गए. ये फॉर्मूले हैं कुरान के और वो सब फर्ज है हमारे ऊपर क्योंकि कुरान फर्ज. हम लोग रिएक्शनरी हैं, किसी ने बुरा किया हमने पलट के बुरा किया. दूसरों के एजेंडा है जिससे हम चलते हैं. किसी इलाके में बलवा कराना हो, कोई बच जानवर काट के वहां डाल दो मस्जिद में, बलवा पक्का. क्यों भाई? जिसने पहली दफा देखा सवाब का काम करे, क्योंकि ये इस्लाह का काम है. हम कौम मुस्लिम हैं, हम कौम मुफसिदीन तो नहीं है, फसाद तो नहीं फैलाते ना. अमलन कौम मुफसिदीन है, वो बात नहीं करें. उस जानवर को उठाओ, गड्ढा खोद के दफन करो, मस्जिद को धो दो, साफ कर दो, अजान दो, नमाज पढ़ो. अब ये इस्लाह है या फसाद है? हम फसाद फैलाते हैं. अब तो हालत ये है कि उसके फोटो खींच के व्हाट्सएप करते हैं, फला जगह मस्जिद बेहमती हो गई, फला जगह कुरान शरीफ हो गया, फला जगह ये हो गया. अरे भाई हो गया तो उसको लोकलाइज रहने दो, डोंट मेक इट ग्लोबल. और ग्लोबल आप कर रहे हैं तो मान लीजिए आप मुफसिद हैं, और मुफसिद हैं तो जहन्नम पक्की है. 24 घंटे बैठे रहिए मसाजिद में, हरम में जाके बैठ जाइए. एक जलसा किया था हमने कई साल पहले जब मैं दिल्ली कॉलोनी था, 10th और 12th के बच्चों को जो मेरिट पे आए थे इनाम देने के लिए, सैयद हामिद साहब हयात थे, बच्चों के घर में दरिया है. तो सैयद हामिद साहब और कलीम सिद्दीकी साहब को बुलाया था. तो कलीम सिद्दीकी साहब ने इल्म के ताल्लुक से एक बात कही थी कि इस्लाम में जिहालत हराम है, और जो शख्स जाहिल है वो हराम में मुसलसल में मुब्तला है. वो हरम में भी है, हज को भी गया है, तो भी मुसलसल इस जहल की वजह से हराम मुसलसल में मुब्तला. क्योंकि सो कॉल्ड हमारी इबादत प्रेयर्स तो थोड़ी सी देर की होती है ना, 24 घंटे हमारे साथ हमारा अखलाक हमारा किरदार चल रहा है. वो अगर नेगेटिव चल रहा है, अल्लाह के अहकाम के खिलाफ है, तो गुनाहों का मीटर तो मुस्तकिल चल रहा है. इबादत का मीटर चला जब आप फजर के लिए गए, जोहर के लिए गए, असर के लिए गए, या कुछ और अच्छे काम कर लिए, लेकिन गुनाह तो पीछे बैकग्राउंड में पूरा चल रहा है. तो फिर टोटल खुद कैलकुलेट कर लिए. उस पर यह गलत फहमी कि हम तो सब जन्नत दिए. और उसकी भी एक मिसाल हूँ आपको, काफ़ी दिन पहले की बात है, दिल्ली टर्की की डायरेक्ट फ्लाइट नहीं थी और मुझे एक कॉन्फ्रेंस में इस्तांबुल जाना था. तो मैंने सोचा वाया जॉर्डन जाता हूँ, अम्मान होता हुआ, अम्मान मैंने देखा भी नहीं था. गया रात को होटल में रुका. एक मंजर और बता दूँ, हाशमी हुकूमत थी उस जमाने में भी. होटल से निकल के बाहर घूमा जहाँ तक जा सकता था पैदल, इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए कि वापस आना है, भटक ना जाऊँ, क्योंकि अरबी मुझे आती नहीं थी कि वहाँ के लोगों से बात कर सकूँ. तो पब खुले हुए थे, खाने की कोई जगह नहीं थी. रात के 8:30 बजे थे महज, बहुत ज़्यादा रात नहीं थी. पब्स खुले हुए थे, कुछ खाना है तो वहाँ पब में बैठ के खा लीजिए, लेकिन खाने की होटल नहीं थी. दूसरी चीज़ ये कि अगले दिन सुबह को जब घूमने के लिए मैंने जो जो ट्रैवल की टूरिज्म की डेस्क होती है होटल की कॉन्टैक्ट किया, तो उन्होंने टैक्सी के रेट बहुत बताया. मैंने कहा भाई इतने पैसे तो मेरे पास नहीं है. तो कहने सर आप वेट कर लीजिए, हम पूल सिस्टम भी है, जब 4 और आ जाएंगे विजिटर्स टूरिस्ट तो हम इकट्ठा कर लेंगे, आप अपना रूम नंबर दीजिए, कमरे में चले जाइए. थोड़ी देर बाद उसका पुनः साहब आ गया. 4 टूरिस्ट थे, हम लोग इकट्ठे होकर चले. तो दोस्त बच्ची थी जो बहुत अच्छी सजी हुई और मिनी स्कर्ट्स पहने बैठी थी, साउथ ईस्ट के से फीचर्स होने लगे थे उस तरह. तो तारुफ जब शुरू हुआ तो मैंने बताया मोहम्मद असलम परवेज फ्रॉम न्यू दिल्ली इंडिया. तो एक उनमें से बच्ची बोली आहा यू आर ऑल्सो मुस्लिम, वी आर पीपल ऑफ जन्नत. ये अपना तजर्बा बता रहा हूँ आपको, अपनी बीती सुनी हुई बात नहीं. कितने भरम हैं, उनकी हालत दिख रही है, वो कह रहे हो यू आर ऑल्सो मुस्लिम, वी आर पीपल ऑफ जन्नत. तो ये इसी तरह राइज हो गए कि जब कुरान बंद हो गया और कुछ चीज़ें चल गई तो हमारे ये तसव्वुर बन गया कि यही चीज़ें हैं जो हमारे लिए निजात का जरिया है, लेकिन बंदगी के तरीके नहीं हैं. तो कभी भी हमें देखिए, ये वो चीज़ें हैं जिनका मैं शुरू से जिक्र कर रहा हूँ, हर एक की इज्जत करना, हर एक के फेथ की इज्जत करना, किसी के खुदा को बुरा ना कहना, बुराई के बदले में हमेशा भलाई करना. आप तसव्वुर कीजिए कैसा समाज वजूद में आया, क्या उस समाज में झगड़े होंगे. वो मुस्लिम समाज वो निज़ाम होगा जिसके लिए इस्लाम आया है, और इस्लाम हमेशा से हज़रत आदम के ज़माने से इसीलिए आता रहा है
शरीयत एक है, एक अहकामात है जो आए, हमारे इंटरप्रिटेशन अलग अलग होते हैं। उसका तो पैगाम एक था, हक से एक पैगाम आया था, और उसकी भी एक स्लाइड आगे मैं आपको दिखाता हूँ। अब दूसरी बात जो बड़ी ज़रा से मुश्किल लगती है कि पल्ली बात नहीं अपनी मिलती है, हसन मेरे बंदों से कहते हैं जबान से जब बात निकलने अच्छी निकल, वेन एवर यू स्पीक बेस्ट ऑफ माई स्पीच, इसके लिए बड़ा जबर करना। और एक चीज़ आपसे अर्ज करूँ, ये एब्सोल्यूट हुक्म है कुरान का, मुतलक, कहीं पर गुंजाइश नहीं। गुंजाइश इवन हराम खाने में है कि अगर तुम्हें जिंदगी के लाले हो तो जो चीज़ हराम है उसे भी खा लो, बशर्ते कि बगावत की नीयत ना हो। ये लगा हुआ है कि बगावत की नीयत ना हो तो जिंदा रहने के लिए हराम से खा सकते हो, गुंजाइश है। यहाँ गुंजाइश नहीं कि कोई तुम्हें इतना बुरा कहे, माँ बाप को बुरा कहे, रसूल को बुरा कहे, तो तुम भी बुरा कह देना। नहीं, जबान से बुरा नहीं निकालना। क्या बताइए, इसमें और अपनी मुसलात वातु जकात में कोई फर्क है ना? क्या ये हुक्म नहीं है? बल्कि हुक्म के साथ सबसे बड़ी मस्करी और बहुत वाजात के साथ साथ, हम जिस चीज को अपनी पहली वही कहते हैं, और जब से बाबरी मस्जिद के डिवोल्यूशन के बाद से रिवाइवल हुआ है तालीम का हमारे यहाँ फिर से, तो इकरा का नारा लगाया जाता है, इकरा वही सर बिकला, और हम ये कहते हैं कि पहली वही आई। आप मुझे बताइए, मैं इसको पहला हुक्म क्यों नहीं कहता? इकरा सेरा किस चीज का है? इकरा पहला हुक्म अल्लाह की तरफ से पढ़ने का है, किस पे आया? नबी उम्मी के ऊपर। तौहीद का हुक्म नहीं है, नमाज का हुक्म नहीं है, जकात का हुक्म नहीं है, हज का हुक्म नहीं है। पहला हुक्म क्या? पढ़ लो, बाकी बातें बाद में होंगी। पहला हुक्म इकरा पढ़ो। वो एक दूसरी चीज है, इसमें रब्बी के लिए खला कोई मौजू अलग है, बात कर सकते। तो ये अहकाम को किस अंदाज से हम समझते हैं? तो ये भी हुक्म है कि हमेशा अच्छा बोलना है, इससे नहीं हटना। दूसरा जो एक आम हमारे, मैंने वो चीजें नहीं जो आज बड़ी कॉमन है, वाला तो सिर्फ हुजूर खर्ची मत करो, बेजा खर्च ना करो, बेशक अल्लाह बेजा खर्च करना को पसंद नहीं करता, थोड़ी सी आयत। यहां इसराफ जो है, बेजा खर्च जो है, इसे पैसे के लिए, सेहत का भी है, वक्त का भी है, सलाहियत का भी है। और उसमें बड़ी खूबसूरत बात यह है कि अरबी में जुल्म जो लफ्ज है, जुल्म, उसका मफहूम यह है कि जो चीज जिस मकसद के लिए वहां इस्तेमाल ना करके दूसरी जगह इस्तेमाल करना भी जरूरी जुल्म है। इसीलिए कौम लूत को जालिम कहा गया कि वो अपनी एक सलाहियत को गलत जगह इस्तेमाल। तो जब हम अल्लाह की दी हुई सलाहियतों को सही जगह इस्तेमाल नहीं करते तो हम जालिम, अल्लाह ताला जालिम को पसंद नहीं करता, हमें जुल्म करने की इजाजत है। तो चाहे हमारा वक्त हो, वक्त बहुत कीमती है, क्योंकि यही वो वक्त है जिसमें वो मीटर चल रहा है जो हमें एक गैजेट की शक्ल में, सुपर गैजेट की शक्ल में कयामत के दिन मिलेगा कि खुद देख लो अपने आमाल। आप देखिए, पहले जब लोगों से, मुझे याद है अपनी बात कि 20-25 साल पहले जब ये बात मैं कहता था तो लोगों को मैं लॉजिकली समझा नहीं पाता था कि कैसे आप नाम आमाल पढ़ेंगे, क्योंकि वो सोचते हैं एनसाइक्लोपीडिया ब्रेडिंग 30 जिल्दों में आया, मेरी जिंदगी के आमाल जो है कितनी किताबें होंगी और मैं कैसे पढ़ूँ। आज ये आदमी जो आपके गैजेट आ गया स्मार्टफोन की शक्ल में, जिसके अंदर कितने एनसाइक्लोपीडिया खुद उसके 256 जीबी में आ जाते, जो चाहिए देख लीजिए, वीडियोज प्ले कर लीजिए। और ये तो उस इल्म से है जो खुद कुरान कहता है तुम्हें इल्म बहुत थोड़ा दिया है। तो जो आलिम है उसके क्या गैजेट्स होंगे आपके सामने पूरा होगा कि देख लो अपनी पूरी जिंदगी और अपना फैसला खुद कर लो तुमने क्या किया। तो जो कुछ किया आपने, देखिए अमल का ताल्लुक वक्त से है, हर वक्त आप कुछ कर रहे हैं, नहीं कर रहे, नहीं कर रहे तो आप मुनकिर नेमत हो रहे हैं। अल्लाह ने जो नेमत दी है आपकी सलाहियतें, आपका वक्त, आपके वसाइल, उनको अगर आप इस्तेमाल नहीं कर रहे, स्टेइंग बैक यू आर लेइंग बैक, तो आप उन नेमतों का इस्तेमाल नहीं कर रहे। सूरह तकासुर क्या कहती है? सुम्मा ला तुसरुना यौम ऐसे नहीं, उस दिन हर हर उस नेमत का हिसाब दिया जाएगा जो तुम्हें दी गई। तो ये मेरी सेहत, चलते हाथ पैर, जिसकी मौजूदगी में एक ठेले वाला वजन लाद के चल रहा है, उसका ठेला फंस गया तो मैं बाइक सवार उसको गाली तो देता हूँ, रास्ता रोक दिया, बाइक रोक के उसको धक्का दे के वजन आगे निकलता, ये मेंटेलिटी बहुत कम है कि उसके मसले को हल करो। हम चीखते हैं, चिल्लाते हैं, ट्रैफिक रुक गया भाई धक्का दे दो, पंचर हो गया पहिया चेंज करा दो,
उसकी गाड़ी साइड करा दो, डू समथिंग पॉजिटिव। हमें या तो शिकायत होगी या एहतजाज होगा, इसी के मुरक्कब से हम बने हैं भारत। अल्लाह की राह में खर्च करो और अपने हाथों अपने आप को हलाकत में न डालो, एहसान का तरीका अख्तियार करो, अल्लाह मोहसिनों को पसंद करता है। ये बहुत अहम चीज है कि इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिन, डू गुड टू अदर्स, एहसान दूसरों के साथ अच्छा करता हर तरह का। और जिसका फलसफा ईदा दिल कुर्बानी भी, पास वाले को दो, और वो डिफाइन नहीं करता कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कौन है, जो भी आपके पास, और जो है आपके पास। एक बच्चे ने, एक स्टूडेंट ने मुझसे सवाल किया था, मैं अक्सर उसका जिक्र करता हूँ, तो माफ़ कीजिएगा अगर मैं रिपीटेटिव लगूँ, लेकिन कुछ चीज़ों को बार बार जिक्र करना अच्छा होता है, सूदमंद होता है। इसलिए पुराने करीम भी तस्दीक आयात का फार्मूला है, एक चीज़ का जिक्र बार बार करता है कुरान। तो उस बच्चे ने पूछा कि सर मेरे पास अगर कुछ नहीं है देने को तो मैं क्या। अल्लाह ने एक बात दिमाग में फौरन डाली, मैंने उसे स्पॉन्टेनियस जवाब दिया, मैंने कहा बेटा कुछ नहीं है तो मीठा बोल तो है, मुस्कुराहट तो है, अच्छे से बोलो, मुस्कुरा के बात करो। ये भी एक आता है आजकल बड़ी कमियाब है उनका है, और टेंशन दूर कर देती है। जैसे हम मुस्कुरा के बात करते हैं, किसी से अच्छा बोलते हैं, टेंशन दूर हो जाती है, सिचुएशन ईज आउट, एक सुकून की कैफियत आ जाती है, क्योंकि एक मजबश है। और जब आप यूँ जाते हैं या अमिताभ की तरह एंग्री मैन, तो नेगेटिविटी आती है, पॉजिटिविटी नहीं है। तो पॉजिटिव चलिए, कुरान के पैगाम पॉजिटिव है, आपको एक अच्छा इंसान बनाते हैं, हमें एक अच्छा इंसान बनाते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो मैंने अगली आयत रखी है कि फिर मेरी तरफ से कोई ये सूरह बकरा की शुरू की कि जब जिक्र है कि आदम को दुनिया में भेजा गया, तो अल्लाह ताला ने कहा कि मेरे पास से जब कोई हिदायत तुम्हारे पास पहुंचे तो जो लोग मेरी हिदायत की पहले इत्तेबा की बात है उनके लिए किसी खौफ और रंज का मौका नहीं होगा, जो उसको कबूल करने से इनकार करेंगे और हमारी आयात को झुठलाएंगे वो आग में जाने वाले होंगे जहां वो हमेशा रहेंगे। यहाँ चार मुकात है इस सुर्ख रोशनी से। पहली चीज जो रोंगटे खड़े करती है वो ये है कि इस आयत में कफारू व कज़्ज़बू एक साथ है, इनकार करने वाले और आयतों को झुठलाने वाले, ये रोंगटे खड़े कर देती है बात। क्योंकि जब तक हम कुरान की आयत में अमल कर रहे उनकी तकजीब, तो पहला नुकता यह है कि कफर गज़ब एक जगह। दूसरी बात, हमारे एक अकीदे को डिमोलिश करती है कि मुसलमान को जहन्नम नसीब नहीं होगी, हुई तो थोड़े दिन को होगी फिर वापस आएगा। यह आयत क्या कहती है, वो आग में जाने वाले लोग हैं, उलाइका असहाबुन नार हुम फिहा खालिदून, जहां वो हमेशा रहे। आयत का इनकार करने वाले, आयत की तकजीब करने वाले असहाबुन नार हैं, हुम फिहा खालिदून। अगर कुरान को आप सच मानते हैं, ईमान रखते हैं, अकीदा रखते हैं, तो यह आयत आपके साथ। नोट कर लीजिए रेफरेंस, घर जाके पढ़ लीजिएगा, अपने तजुर्बे से पढ़ लीजिएगा, कारी साहब से पूछ लीजिएगा, हाफिज साहब से पूछिएगा, जिससे चाहे पूछ लीजिएगा, मफहूम साफ है। तो अगर इनकार करने वाले जहन्नमी हैं, तकजीब करने वाले जहन्नमी हैं, और तीसरी कैटेगरी जहन्नमी की क्या है जो इस आयत में है, कि यकीन जो लोग हमसे मिलने की तवक्को नहीं रखते और दुनियावी जिंदगी पर राजी हो गए हैं और उसी में जी लगा के बैठे हैं, हैविंग ए गुड लाइफ, एंजॉयिंग देयर पार्क्स, 2 लाख 2.5 लाख 3 लाख 4 लाख 5 लाख की सैलरीज, अच्छी सी गाड़ी, अच्छा सा मकान, हेडफोन लगे हुए मुस्तकिल, देखे होंगे दुनिया माफिया से बेखबर, वो अकल जो इस्तेमाल के लिए दी गई थी उस पर प्लग लगा दिए, अफ्यून के ढेर हैं, वो तो एक अपनी थी चीन की, अफ्यून के ढेर के ढेर हैं, और हम मस्त है, और इस मस्ती को नाम कहते हैं मस्ती। या आप नौजवानों से खास हो, ये स्लोगन आप तक आते होंगे, ये हाईली इन्फेक्शस डिजीज है आज के दौर की, जिम्मेदारियों को भूल जाओ, फराइज को भूल जाओ, हैव फन, एंजॉय लाइफ, एक दफा मिलती है दोबारा नहीं मिलती, आखिरत भी एक दफा कायम होगी दोबारा। सोच लीजिएगा, कैन यू अफोर्ड इट। आप में से जो लोग सलीम अहमद बेटे हैं, बेटे पहले कह रहा हूँ इस मामले में, और बेटियाँ हैं, कभी दिया सलाई से आग जलाई होगी, घर में चूल्हा जलाया होगा, दिया सलाई जरा सी लग जाए तो बड़ी जलन होती है, जब पूरा जिस्म आग में होगा बर्दाश्त कर सके, जरा सी आग माचिस की दिया सलाई की बर्दाश्त की होती, पूरी आग में जब जिस्म पड़े होंगे, सोचने की बात है। तो और जो लोग हमारी आयत से गाफिल हैं, ऐसे लोगों का ठिकाना उनके अमाल की वजह से जरूरत है। तीसरी कैटेगरी है गाफिल, गाफिल बहुत अच्छी किताब है, बड़ी अच्छी सी है, जुजदान में लपेटी है, बहुत अच्छी तरह रखती है, गफलत है।
किताब हिदायत घर में पढ़ी वारसी और बेचे तेल, ये कहावत सुनी थी तो सबसे बड़ा मारस तो ये पड़ा हुआ है। चौथी कैटेगरी और है जिसमें हमारा अच्छा खासा तबका आता है कि तुम किताब के हिस्से पे ईमान लाते हो, दूसरे में जो मैंने चेहरे पिकिंग की बात कही थी, कुरान ये कहता है कि अगर आप कुरान के एक हिस्से पे अमल करते हैं और दूसरे हिस्से पे अमल नहीं करते हैं तो आपकी सजा इसके सिवा क्या है कि दुनिया में जलील ख्वार होकर रहे और आखिरत में शदीद तरीन अजाब कर रहे हो। जरा आज के मंजरनामे का मुआवजा करें, किताब के एक हिस्से पे अमल करते हो दूसरे पे नहीं, जो लोग ऐसा करें उनकी सजा इसके सिवा क्या है कि दुनिया में जलील ख्वार होकर रहे, अंडरलाइंड, दुनिया में जलील ख्वार होकर रहे और आखिरत में शदीद तरीन अजाब कर रहे हटा दी जाए, चेहरे पिकिंग कर रहे। कुछ चीज़ें कुरान से अपना ली, फर्ज बना ली, बाकी चीज़ों को भूले हुए हैं और अकल के ताल्लुक से ये एक ऐसी चश्म कुशा और अकल कुशा आयत है जो आपके सामने रखी है कि अल्लाह ताला ये कह रहा है कि यकीनन खुदा के नज़दीक बदतरीन किस्म के जानवर वो गूंगे बहरे लोग हैं जो अकल से कहा। मैं वाइंड अप कर रहा हूँ सर, चारों तरफ आ गए हैं, समझ तो पुराना टीचर होता समझ रहा हूँ, लेकिन क्या करूँ, उनवान के साथ जस्टिस करना इतना भारी उनवान आपने दिया है, कई डिस्कशंस के बाद मैसेजेस के बाद हेड साहब ने इसको मंजूर किया है तो अब थोड़ा सा तो सुनना पड़ेगा। कारे जहां दराज है हम मेरा इंतजार करें जी सर, नहीं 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 मैं मौजू के साथ इंसाफ करूंगा क्योंकि जी जी अच्छा तो मैं अर्ज ये कर रहा हूं, देखिए यहां पे बहुत गलत बात ये है, प्लीज प्लीज आपकी तवज्जो सिर्फ चंद आखिर के लगे क्योंकि ये बहुत अहम नुस्खा है, बहुत अहम बात है। यहां अल्लाह ये कह रहा है कि सबसे बदतरीन किसी के, और देखिए यहां मैं आपसे अर्ज करूं कि कुरान में हर जगह इंसान के लिए नास इस्तेमाल, यहाँ दबाव है, यानी जो लोग अकल इस्तेमाल नहीं करते हुए साइंटिफिक बात है क्योंकि अकल ये जो मुतमयस करती है इंसान को जानवरों से, इट डिस्टिंग्विशेस यू, इट इज योर इंटेलिजेंस। ह्यूमन बीइंग का जो फर्ज है, जो सॉरी डिस्टिंक्टिव फीचर है वो उनकी अकल है जो उनको दी गई, वरना वो जानवर है। इसलिए सारे सिस्टम हमारे वही है, जब आप मेडिसिन पढ़ते हैं तो डिसेक्शन आपको जानवरों के कराए जाते हैं, ह्यूमन एनाटॉमी पढ़ाई जाती है क्योंकि सिस्टम सब वही है, सर्कुलेटरी सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम और रिप्रोडक्टिव सिस्टम सब वही फल है। तो यानी अकल इस्तेमाल नहीं करी तो आप इंसानियत की सतह पे नहीं आई, ये साइंस से साबित है, कुरान साबित करता है, नास का अलग इस्तेमाल नहीं किया, दबाव का अलग इस्तेमाल, क्रिएचर्स। तो अल्लाह के नजदीक बदतरीन क्रिएचर्स वो गूंगे बहरे लोग हैं जो अकल इस्तेमाल नहीं करते, अकल हर चीज में इस्तेमाल करते। आस्क क्वेश्चंस, क्यों पढ़ूं मैं क्यों करूं, और जब आप सवाल करते हैं तो सुन्नत इब्राहिम में सवाल करें। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से सवाल किया कि या अल्लाह तू बता दे मुर्दे को कैसे जिंदा करेगा, इन्हें आयत का तर्जुमा होगा। अल्लाह ताला ने कहा इब्राहिम क्या तू ईमान नहीं रखता, कहा ईमान तो रखता हूं, दिल का इत्मीनान चाहिए। अब सी ये आयतें चश्म पूछा है खासतौर से पढ़ने पढ़ाने वालों के लिए किया, यही तो उससे कहा कि इत्मीनान कल्ब चाहिए। तो अल्लाह ताला ने फिर ये कहा कि अच्छा तुम चार परिंदे ले लो, उनको सजा लो और उनके टुकड़े चार पहाड़ों पर रखो, आवाज़ दो, चले जाते। तो जब अल्लाह से सवाल हो सकता है तो हर एक से सवाल हो सकता है। तो आस्क क्वेश्चंस, हम लोग घर से लेके मदरसों और स्कूलों तक सवालों को डिस्करेज करते हैं क्योंकि हम वल्नरेबिलिटी फील करते हैं, हम डरते हैं कि सवाल का जवाब दे पाएंगे या नहीं, तो सवाल का गला घोंट देते हैं, रॉक की शक्ल बना के रखते हैं, टीचर से हिम्मत नहीं होती सवाल करने की क्योंकि बारह शख्सियत फ्रेंडली नहीं है, दोस्तों की तरह बात नहीं करता। तो इस तरह से आप शख्सियतें खत्म करते हैं, शख्सियतों की बढ़वार नहीं होती है। सवाल कीजिए, सवाल पूछिए, सवाल सुन्नत इब्राहिम है और इत्मीनान करके सेटिस्फाई करके मिसालों की मदद से जवाब देना सुन्नतुल्लाह है, यह असातिज़ा के लिए नुक्ता है कि अल्लाह की सुन्नत है समझा के कन्विंस करना आपकी क्लास में एक एक बच्चा मुतमईन हो जाए जो टॉपिक आप पढ़ा रहे हैं, ये अल्लाह की सुन्नत है, दिस इज व्हाट यू सपोज टू डू, वरना आप अदा नहीं कर रहे, आपके रोजी हलाल नहीं है, बच्चे सवाल नहीं उठेंगे बिगड़ेंगे क्योंकि हलाल रिजल्ट उनके हलाक में नहीं है। हलाल की जरूरती जस्टिस की अपने सब्जेक्ट का, बी ए गुड टीचर, उतर के पढ़ाइए अपने मजमून में उतर जाए, ये इससे बाहर बात निकलती है। तो यहाँ मैं अर्ज कर रहा था कि अकल का इतना अहम नुकता है जो कुरान में पेश किया गया है। और ये जो सूरह फुरकान की आयत नंबर 30 है, क़यामत के दिन अल्लाह ताला के हुजूर रसूल अल्लाह ये गवाही देंगे कि ए परवरदिगार मेरी इस कौम ने कुरान का मजाक उड़ाया,
وقال رسول یا رب انی قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. یعنی یہ تو کہیں سے کمی آئے کہ وہ بخشش کرانے آ جائیں گے, ضد کریں گے کہ جب تک یہ نہیں جائیں گے میں نہیں جاؤں گا. قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ یہ گواہی دیں گے کہ میں اس قوم نے قرآن کا مذاق اڑایا ہے. دیکھ لیجیے گا فرقان تین صاحب کے سامنے رکھی ہوئی ہے. حقیقت یہ ہے کہ اللہ کسی قوم کے حال کو نہیں بدلتا جب تک خود اپنے ہو سکتا. وی ہیو ٹو چینج, تبدیلی ہمیں چاہیے. ہم اپنے آپ کو تبدیل کریں گے تو اللہ کی مدد آئے گی, کیونکہ وہ اپنی طرف آنے کا راستہ اسی کو دکھاتا ہے جو اس کی طرف ہو چکا ہے. اٹ از اور کال. ہم ہدایت کی طرف جائیں گے تو وہ ہدایت دے گا ہمیں. اور یہ یاد رکھیں گے آخر میں کہ وہ ہوا معکم اینما کنت, تم جہاں بھی نہیں ہو تمہارے ساتھ. مجھے بچپن میں سکھایا گیا تھا, بتایا گیا تھا کہ منکر نکیر جو ہوتے ہیں جب آپ باتھ روم میں جاتے ہیں تو وہ باہر ہو جاتے ہیں. مجھے نہیں پتا رکتے ہیں رکتے, لیکن یاد مجھے بتاتی ہے کہ اللہ وہاں بھی میرے ساتھ ہوتا ہے. تو بھی کیا کرو, وہ ہر جگہ آپ کے ساتھ ہے. ہوا ماں کو مہینہ ماں تم تم. بہت شکریہ صاحب صدر کا سب سے پہلے کہ مجھے اجازت دی کہ میں اتنی دیر آپ کا لے سکوں وقت, لیکن ایک عنوان کے ساتھ جو بہت بھاری عنوان تھا میں نے انصاف کرنے کی کوشش کی ہے. ٹیک ہوم صرف ایک پوائنٹ ہے کہ قرآن فرض ہے. اگر عربی نہیں آتی تو جو زبان آتی ہے اس کا ترجمہ اٹھائیے, چاہے آدھا صبح روز پڑھیں, روز پڑھیں, میک اٹ اے ہیبٹ, روٹین بنا لیجیے, اور جو لکھا ہے اس کو انٹرنلائز کیجیے, رٹیے گا مت. ہمارے یہاں حافظین بہت ہیں, متقی نہیں ہیں, کیونکہ قرآن کے مفہوم پہ عمل کرنے والے متقی ہوتے ہیں, الفاظ کی حفاظت کرنے والے الفاظ ہوتے ہیں. تو حفاظت تو ہو گئی, تقوی کا انتظام نہیں ہوا. عمل کیجیے, بی اے گڈ ہیومن بینگ, سرو ایوری بڈی, ریسپیکٹ ایوری بڈی, خاص طور سے جو لوگ آپ سے نفرت کرتے ہیں, جو لڑنے کے لیے آمادہ ہیں ان سے محبت کیجیے, نفرتوں کا جواب محبتوں سے دیجیے. یعنی کسی طرح لگے رہو منا بھائی کی فلاسفی پہ عمل کیجیے. بہت شکریہ. السلام علیکم. مجھے خوشی ہے کہ مجیب میموریل لیکچر کے لیے انہوں نے اسلم پرویز صاحب کا انتخاب کیا. اسلم پرویز دلی اور علی گڑھ دونوں کے پروردہ ہیں, اور دونوں سے انہوں نے پڑھا ہے اور پہچان بنائی ہے, اور دلی کالج کے پرنسپل کے طور پہ انہوں نے اس کالج کو جو نئی حیثیت دی ہے اس کا جس طرح سے ایک طرح سے احیاء کیا ہے وہ غیر معمولی ہے. اس کے بعد مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے وائس چانسلر کی حیثیت سے انہوں نے اس یونیورسٹی کو جو خاص مقام دلایا ہے ہماری علمی حلقوں میں وہ غیر معمولی ہے. انہوں نے نہ صرف یہ کہ نصاب کے سلسلے میں بہت بنیادی رول انجام دیا ہے, جو ادھورا کام پڑا تھا اسے پورا کرایا ہے. انہوں نے جس طرح اس کے مراکز کھولے ہیں وہ بھی غیر معمولی بات ہے, اور ان سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مدارس کے ساتھ جو انہوں نے یونیورسٹی کا رشتہ بنایا ہے اس کے لیے وہ ہمیشہ یاد کیے جائیں گے. بھائی عنوان بہت ہی فکر انگیز تھا, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے ساتھ پورا انصاف کیا ہے اسلم پرویز صاحب نے. اور اس میں جو بات مجھے بڑی اپیل کی جو آج کے زمانے میں, وہ یہ بتایا کہ سوال کرنا جو ہے وہ سنت ابراہیم. ہمارے سماج میں یہ ہوتا ہے کہ جو اچھے کام کرتے ہیں معاف کیجیے گا انہیں آسانی سے چین سے نہیں بیٹھنے دیا جاتا ہے. سو اسلم پرویز کے ساتھ بھی یہ ہوا ہے, تعجب کی بات نہیں ہے, اور اسلم پرویز صاحب کو اس پہ بالکل دل شکستہ نہیں ہونا چاہیے بلکہ خوش ہونا چاہیے کہ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ واقعی یہ کچھ اچھا کام کر رہے تھے. اور اس کے لیے میں اس کا موقع کا گواہ ہوں, مجھے اس لیے کسی کی ضرورت نہیں ہے بات کرنے کے لیے. اسلم پرویز کا ایک اور بڑا کارنامہ ہے جس سے میرا خیال ہے آپ اور ہم سب واقف ہیں. ہم میں سے ہر شخص اردو کا نعرہ تو لگاتا ہے, لیکن انہوں نے اردو کو علمی بنیادوں پر استوار کرنے کے لیے سائنس جیسا رسالہ نکالا. اردو ایک ایسے دور میں جب اردو کو کہا جا رہا ہے کہ وہ غیر علمی زبان ہے,
इन्होंने ये साबित किया कि नहीं, उर्दू आज भी उतनी साइंसी जबान है जितनी दौरे उस्मानिया में या दौरे सर सैद में हुआ करती है। मैं इसलिए भी इनका कदरदान हूँ और इज्जत करता हूँ।